रविदास मेरे पूछने दी थां मीत प्रधान तप स्थान श्री गुरु खुरालगढ़ साहब मेरे वालों समुची संगत को श्री गुरु रविदास महाराज के इस पर्व पर्व स्थान दियाँ और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी के जन्म दिवस दियाँ लख लख बधाइयां मुबारक और बहुत बड़ी गिणती दे विच दूरों दराडे संगत है इस तप स्थान के उत्ते अज नतमस्तक होण आई है। संगत को एक संदेश है गुरु रविदास महाराज का जो असल मिशन है बेगमपुरे का जो संकल्प है अज वो अधूरा है। अगर असी गुरु रविदास जी का बेगमपुरे का संकल्प है बेगमपुरे का कंसैप्ट है वो पूरा नहीं करते तो असी बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर और सतगुरु रविदास के सच्चे सुचे पैरोकार नहीं हाँ। असी अगर बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर और गुरु रविदास के आशे का देश बनाना चाहते समाज बनाना चाहते हैं तो सानू गुरु रविदास महाराज के दसे मार्ग उत्ते चल के उस बेगमपुरे की स्थापना करनी होगी और संगत को इस मकसद लिए भी एकजुट होना पड़ेगा और बाबा साहब का जो कंसैप्ट है पढ़ो जुड़ो संघर्ष करो उन्होंने राह के उत्ते चल के ही असीं गुरु रविदास महाराज का जो कंसैप्ट पूरा कर सकते हैं। इन्हां शब्दों नाल मैं रजा लैंदा वाहिगुरू जी का खालसा श्री वाहिगुरू जी की फतेह जय भीम जय दो दिख जाएंगे।
ਦਾਸੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਪੜਿਆ ਬਾਬਾ ਧੰਨਾ ਜੀ ਦੀ ਲਗਨ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਜੀਓ। ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕੋਈ ਰਸਨਾ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ, ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦੇਣਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜੀਭਾ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ, ਜੈਕਾਰੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਰੁਪਏ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਸੂਰਾ ਸਭ ਪਹਿਚਾਨੀਏ ਜੋ ਲਰੇ ਦੀਨ ਕੇ ਹੇਤ, ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕੱਟ ਮਰ ਹੈ ਕਬੂ ਨਾ ਛਾਡੇ ਖੇਤ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਬੀਰ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਸੂਰਮਾ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਅੰਸ਼ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਵੰਸ਼ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਲਈ ਆਪਣਾ ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕਟਵਾ ਦੇਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਤੋਂ ਕਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਹਟੇ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਸੂਰਮੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਉਹ ਸੂਰਮੇ ਨੂੰ ਛਾਤਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਂਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਸੂਰਮੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਬਿਆਂ ਤਾੜਿਆਂ ਛੂਤ ਕਮੀਣ ਕਹਿ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਾਹ ਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਮਹਾਨ ਰਿਵਰ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ, ਆਓ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਦੀ ਜੈ ਕਰੀਏ। ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਕੀ ਜੈ, ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਕੀ ਜੈ। ਆਓ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪੂ ਦਾ ਜਕਾਰਾ, ਆਪਣੇ ਬਾਪੂ ਵਾਲੀ ਜੈ ਕਰਨ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸੰਗ ਲੱਗਦੀ ਨਾ, ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਹੋਣਾ, ਨਾ ਸਾਡਾ ਕਿਤੇ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੋਲਣਾ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੀ ਗਰੀਬ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਸੂਬੇਦਾਰ ਰਾਮਜੀ ਦਾਸ ਦੇ ਘਰੋਂ 13 ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, 13। ਚੌਦਵਾਂ ਰਤਨ ਭਾਵਾ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਜੀ ਸੀ। ਕਦੇ ਕਦੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਮਜ਼ਾਕ ਵਿੱਚ ਆਖਦਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ 14ਵਾਂ ਰਤਨ ਹਾਂ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਵੇਖ ਲਓ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾਕ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਕ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹ ਸੱਚ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਿਰ ਤੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਇੱਕ ਡਿਗਰੀ ਵਾਲੀ ਟੋਪੀ ਹੈ, ਬਦਨ ਉੱਤੇ ਕਾਲਾ ਕੋਟ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਹਨ, ਬਾਈ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਬਦਨ ਪਰ ਕਿਤਨਾ ਸੁੰਦਰ ਕਾਲਾ ਕੋਟ ਹੈ, ਔਰ ਤੂਨੇ ਸਿਰ ਪਰ ਗੋਬਰ ਕਾ ਟੋਕਰਾ ਉਠਾ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਉਸ ਮਹਾਨ ਔਰਤ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਆਂਸੂ ਆ ਗਏ, ਨੀਰ ਵਹਿ ਤੁਰਿਆ, ਜ਼ਬਾਨ ਥਰ ਥਰਾਈ ਤੇ ਬੋਲੀ, ਅਰੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਸਰ ਪਰ ਗੋਬਰ ਕਾ ਟੋਕਰਾ ਨਾ ਹੋਤਾ ਤੋ ਆਪਕੇ ਬਦਨ ਪਰ ਕਾਲਾ ਕੋਟ ਨਾ ਹੋਤਾ। ਧੰਨ ਸੀ ਉਹ ਮਾਂ, ਧੰਨ ਸੀ ਉਹ ਪਤਨੀ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਜਿਹਨੇ ਕਾਮਸੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਗੋਹਾ ਸੁੱਟ ਸੁੱਟ ਕੇ ਦੋ ਦੋ ਪੈਸੇ, ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੀਸ ਲਈ ਪੜ੍ਹਨ ਭੇਜਿਆ। ਦੂਜਾ ਮਹਾਨ ਪੁਰਬ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪੁਰਬ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪੁਰਬ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮਨਾ ਲਿਆ ਸੀ, 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 1999 ਨੂੰ 725 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੂਰ ਕੇਸਗੜ੍ਹ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਖਾਲਸਾ ਸਾਜਿਆ ਸੀ। ਹੋਇਆ ਕੀ, ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਕ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੋਈ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਧੜ ਨਾਲੋਂ ਸੀਸ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਅਲੱਗ ਹੋਏ ਧੜ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਮਿਆਰ ਕਹਿ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਮਹਾਂ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਜੈਤਾ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸੀਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਛਾਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਛਿਪ ਦਾ ਛਪਾਂਦਾ ਕੇਸਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ, ਨਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਸੇਸ ਭੇਟ ਕੀਤਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖ ਦਾ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਓ। ਇਸ ਸਿੱਖ ਦੇ ਮੰਜਾ ਥੱਲੇ ਲਾ ਲਿਆ। ਜਾਨਣਹਾਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ ਫਿਰ ਇਸਦਾ ਸੰਸਕਾਰ ਇੱਥੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜਹਿਮਤ ਉਠਾਉਣ ਦੀ ਏਡੀ ਦੂਰ ਜਾਣ ਦੀ। ਹੋਇਆ ਕੀ, ਮੰਗਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਿਰਦੀ ਪਿੰਡ ਕਰਾਵਰ ਤੋਂ, ਜੋ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰੀ ਜੱਥਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ
बहुत ही रसमन्ना कीर्तन संतान निहाल किया है। अज डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की 125वें जन्मदिन पर समूह साध संगत को लख लख बधाई। तो हूँ मैं बेनती करना हाँ श्यामजीत सिंह जी, भाई श्यामजीत सिंह जी पिंड टिकाणा वाले जिला हुशियारपुर तो आप समूह संगत कीर्तन द्वारा निहाल करेंगे। तो उन्हों का जोड़ा कीर्तन सरवण करो जी। साढ़े दरम्यान साढ़े बी एस नवाग के एस डी ओ साहब सतविंदर सिंह जी पहुँचे हैं जो कि गुरु घर के वाइस प्रेजिडेंट भी हैं। तो उन्होंने साढ़े व्डे वीर कुलदीप सिंह जी सतनौर तो वो भी साढ़े गुरु घर के वाइस प्रेजिडेंट हैं। वो भी लेडीज विंग प्रेजिडेंट एंड ऑर्गेनाइजर सैकटरी श्री तप स्थान खुरालगढ़ साहब, जो श्री गुरु रविदास जी का ये तप स्थान है, यहाँ पर पिछले 3 दिन से पूरी प्रबंधक कमेटी की तरफ से हर तरह का प्रबंध, लंगर का प्रबंध, यहाँ लोगों के रहने की व्यवस्था पूर्ण रूप से की जाती है। मेरी समूह संगत से एक और बेनती है कि काफ़ी प्रोग्राम होने के बाद हम लोग हर बार एक अनाउंसमेंट भी करते हैं कि यहाँ पे बहुत बड़े लंगर हाल की ज़रूरत है, क्योंकि पहले लोग आज हजारों लाखों की तादाद में यहाँ श्री तप स्थान पर लोग अपने समूह साथ संगत यहाँ हाजिरी देने के लिए आती है, पर लंगर हाल की कमी की वजह से लोगों में काफ़ी परेशानी भी, हमें समूह प्रबंधक कमेटी और बाकी साथियों को भी काफ़ी परेशानी होती है। तो मेरी सभी समूह संगत, समूह नगरवासियों से और पंजाब और पूरे भारत के लोगों से एक विनती है कि आप अपनी शमूलियत और अपना थोड़ा थोड़ा योगदान देकर तभी हम जो गुरु रविदास जी का जो तप स्थान है उसकी पूर्ण महिमा कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लोगों के लिए पूर्ण विश्राम घर, एक लंगर हॉल की पूर्ण व्यवस्था की जाए, बाकी कमी नहीं है। बाबा जी का घर है, गुरु रविदास जी ने जो हमें बेगमपुरा के आज संकल्प दिया उसके लिए सारी प्रबंधक कमेटी दिन रात एक होकर काम करती है। यहाँ हमारे श्री रणजीत सिंह जी, डॉक्टर केवल कुमार सूद प्रधान साहब, हरनेक सिंह जी चुन्नी, बहुत सारे ऐसे साथी हैं जो लगातार अपनी सेवाएं गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी और समूह संगत को देने के लिए तत्पर रहते हैं। और एसडीओ साहब जो यहाँ टेलीफोन विभाग में है, सुरेंद्र जी, वो भी यहाँ पे हमेशा अपनी नेटवर्क सेवा को लेके यहाँ पे शमूलियत समूह साध संगत के लिए करते रहते हैं। समूह साध संगत जो श्री गुरु रविदास तप स्थान है, ये बहुत पुराना स्थान, जब श्री गुरु रविदास जी आए, मीरा जी, राजा बैण जी, बहुत बड़ा उन्होंने एक संकल्प, एक दुनिया को परिवर्तन किया। आज विसाखी का पर्व है, विसाखी के पर्व को और बाबा साहब के पर्व को हम एक इस कारण एक होके देखते हैं क्योंकि जो कल्पना तथागत गौतम बुद्ध, श्री गुरु रविदास जी ने और श्री गुरु गोविंद सिंह साहब ने खंडे बाटे का अमृत छकाकर जात पात को मुक्त कर और बाबा साहब ने संविधान के रूप में हमारे समूह लोगों को दिया था, आज वो संकल्प अधूरा है। मेरी समूह साथियों, समूह संगत, समूह सारे समाज से, चाहे वो किसी की भी जाति का है, अगर हम श्री गुरु रविदास जी को मानते, श्री गुरु गोविंद सिंह साहब जी की हम खंडे बाटे की कल्पना करते, खालस की कल्पना करते, बाबा साहब के अगर हम संविधान में विश्वास करते, तो हमें इस ऊंच नीचता, ये जाति सिस्टम को छोड़ के एकजुटता, शिक्षा, बराबर, समानता, वो लड़ाई है जो, उसको हम पूरा कर सकते हैं अगर समूह साथ संगत एक बेगमपुरा के कंसेप्ट के ऊपर इकट्ठी हो जाए। बेगमपुरा का जो कंसेप्ट है वो कोई छोटा कंसेप्ट नहीं है, उसमें सब समानता का कंसेप्ट है, जातु मुक्त का कंसेप्ट है। ये जो तप स्थान बना है, समूह समूह कमेटी मेंबर जब भी होता है तो पूरी प्रबंधक कमेटी एडी चोटी के ऊपर खड़ी होकर इस प्रबंधों को पूरा करने का हम लोग यत्न करते हैं, क्योंकि हम पूर्ण रूप से समाज की सेवा को समर्पित हैं। जो इन बेनतियों के साथ मैं समूह संगत से यही बेनती करती हूँ कि एक लंगर हाल जो बहुत बड़े पैमाने पे बनना है, उसमें अपनी सेवा नभाए। जो भी किसी कार सेवा के रूप में किसी को जो भी सुनता है, वो होता है कि हम रेता देना चाहते हैं, हम ईंट देनी चाहते हैं, हम बजरी देनी चाहते हैं, कोई पैसे से हर तरह से अपना सेवा दे सकता है, तो समूह कमेटी में या कैशियर साहब हैं हमारे यहीं पे लगातार रहते हैं, प्रधान साहब समूह कमेटी लगातार यहाँ पे
तत्पर रहती कि किसी तरह बाबा साहब और गुरु रविदास जी का जो संकल्प है उसे पूरा कर सकें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं सबसे रजा लेती हूँ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह, जय भीम।